यादें शब्दों से जोड़ देता है और कलेजा निचोड़ देता। यादें शब्दों से जोड़ देता हूँ और कलेजा निचोड़ देता हूँ, मुझको वैसे भी दूर जाना है, जा तेरा शहर छोड़ देता। मुझको वैसे भी दूर जाना है, जा तेरा शहर छोड़ देता हूँ, और जब मुझे दोस्तों से मिलना हो अकल का साथ छोड़ देता हूँ। जब मुझे दोस्तों से मिलना हो अकल का साथ छोड़ देता हूँ। चंद शेर है, बल्कि पूरी गजल है, पर गजल नहीं, सिर्फ गजलों की बात नहीं करूंगा, एक ऐसे ही चलती फिरती वाली बस में लिखी हुई कविता है। तो कविता है कि टूटे आईने गीले तकिए, लंबी दाढ़ी बिखरे बाल, हाल ही में कटा है। टूटे आईने गीले तकिए, लंबी दाढ़ी बिखरे बाल, घटता बढ़ता चांद, बेनींद रातें, रूठे ख्वाब, आधी रात हो चुकी तस्वीरें, शराब के दर्जनों खाली बोतलें, चंदकश लेकर बुझाई सैकड़ों सिगरेटें, आंसुओं से आधे मिटे खत, फर्श पर जम लाल धब्बे, अलमारी में रखी वो गुलाबी शर्ट, मेरे फोन की प्लेलिस्ट के सारे गाने, लैपटॉप का सीक्रेट फोल्डर, फोन बुक में लव नाम और पुराने बटुए में रखी वो तस्वीर, ये सब इस बात का सबूत है कि हाँ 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 मैंने भी मोहब्बत की थी। और मेरे ख्याल से बचपन में सबने कविता पढ़ी होगी, एक वो ऊंटा अनमना से जंगल, नहीं पढ़ी रही है, एक जंगल की कविता है, बहुत सीबीएसई के कोर्स में थी 7-8 में। उसको नजर में रखते हुए दो शेर है कि अब न जंगल कोई रहा जंगल, अब न जंगल कोई रहा जंगल, गीत गजलों में बस मिला जंगल, अब न जंगल कोई रहा जंगल, गीत गजलों में बस मिला जंगल, और ऊंगता अनमना पढ़ा था जो, खो गया वो किताब का जंगल। और क्यों नहीं रास आ रहा मुझको, क्यों नहीं रास आ रहा मुझको, ईंट पत्थर का ये नया जंगल। अब आते हैं मुद्दे पर। तो हाल फिलहाल की गजलें, जैसे मैंने उदासी का कहा था, तो उदासी पे दो शेर हैं, फिर उदासी की पूरी गजल है, बहुत उदास हूँ देखकर लग रहा होगा। चलिए, उदासी पे दो शेर हैं कि देखने में तो बस जरा सी है, देखने में तो बस जरा सी है, बड़ी गहरी मगर उदासी है, देखने में तो बस जरा सी है, बड़ी गहरी मगर उदासी है, आपको क्या खरीदना मुझसे, जिस्म ताजा है रूह बासी है, जिस्म ताजा है रूह बासी है। वैसे पता है, जब तालियां बिल्कुल नहीं बजती तो दो चीजें होती हैं, या तो शेर असर कर गया या शेर डस्टबिन में गिर गया। तो एक पूरी गजल है उदासी पे कि सुबह तक शाम की उदासी है, मुझ में आवाम की उदासी है, सुबह तक शाम की उदासी है, मुझ में आवाम की उदासी है, रो पड़े देखकर लिफाफा वो मेरे पैगाम की उदासी है, रो पड़े देखकर लिफाफा वो मेरे पैगाम की उदासी है, और दिन के हिस्से तमाम काम आए, दिन के हिस्से तमाम काम आए, और फिर शाम की उदासी है। और जाम पर जाम पी रहा हूं मैं, जाम पर जाम पी रहा हूं मैं, और हर जाम की उदासी है। देख देख हंसने लगा हूं मैं फिर से, ये तो बस नाम की उदासी है। और आखिरी शेर है कि लोग कहने लगे मुझे पागल, लोग कहने लगे मुझे पागल, वरना किस काम की उदासी है। और एक बहुत प्रसिद्ध गजल है दुष्यंत की, तो दुष्यंत की जमीनें अक्सर उठाता हूँ, बहुत प्रसिद्ध है, तो एक तरीके से समझिए कि दुस्साहस है कि मैं उस जमीन पे लिखने की कोशिश भी कर रहा हूँ, कि मैं जिसे ओढ़ता बिछाता हूँ वो गजल आपको सुनाता हूँ, तो किसी रेल सी गुजरती है, मैं किसी पुल से थरथराता हूँ, वही जमीन है, कोशिश की है, डायरेक्ट कंपैरिजन है, फिर भी कोशिश की है, कि तुझे खुद में कहीं छुपाता हूँ और फिर खुद को भूल जाता हूँ, तुझे खुद में कहीं छुपाता हूँ और फिर खुद को भूल जाता हूँ। और इस शेर पे गौर फरमाइएगा कि तुझे खुद में कहीं छुपाता हूँ और फिर खुद को भूल जाता हूँ, मैं तो दरिया हूँ तेरी यादों का, मैं तो दरिया हूँ तेरी यादों का, गर न रोलूं तो सूख जाता हूँ।
मैं तो दरिया हूँ तेरी यादों का, घर में रोलू तो सूख जाता हूँ, गांव का बल्ब में तू बिजली है, गांव का बल्ब में तू बिजली है, जब भी आती है भूख पुकारता है। और यादों की एक चिता जलाकर मैं, यादों की एक चिता जलाकर मैं तेरी यादों में कूद जाता हूँ। आखिरी शेर है कि हम तुम्हें याद जब, तुम हमें याद जब भी करते हो, हड़बड़ाता हूँ, छटपटाता हूँ। हड़बड़ाहट इसलिए कि पहले दिल जी करता है मिले, फिर छटपटाहट क्योंकि पता है मिल नहीं सकते। तो हड़बड़ाता हूँ, छटपटाता हूँ। और एक हल्की फुल्की गजल है कि तुम्हारा दिल तो एक महफिल है यारा, तुम्हारा दिल तो एक महफिल है यारा, हमारा दिल खाली दिल है यारा। तुम्हारा दिल तो एक महफिल है यारा, हमारा दिल तो खाली दिल है यारा, उसे तुम दिन ढले मत याद करना, मोहब्बत नींद की कातिल है यारा, मोहब्बत नींद की कातिल है यारा। और कभी जिस रास्ते में तुम मिले थे वही रास्ता मेरी मंजिल है यारा, कभी एक दिल था अब लाखों है टुकड़े, मोहब्बत का यही हासिल है यारा। पता उसका बहुत आसान सा है, पता उसका बहुत आसान सा है, दुखा जो रात भर वो दिल है यारा। आखिरी शेर है कि कसम खाना नया फैशन हुआ है, हर बात का कसम खाते हैं लोग, अरे माँ की कसम, भगवान की कसम, तो कसम खाना नया फैशन हुआ है, निभाना बड़ा निभाना मगर बहुत मुश्किल है यारा। और इस आखिरी गजल के साथ इजाजत लूंगा कि हवाओं में महक एक बेबसी की है, थोड़ी गहरी गजल है, थोड़े मुश्किल से शेर है, पहुंच जाए तो मेरी खुश नसीबी, कि हवाओं में महक एक बेबसी की है, हवाओं में महक एक बेबसी की है, तमन्नाओं ने शायद खुदकुशी की है। हवाओं में महक एक बेबसी की है, तमन्नाओं ने शायद खुदकुशी की है, और नहीं आती हमारे दर पे तो क्या गम, नहीं आती हमारे दर पे तो क्या गम, कहां चाहत हमें भी अब खुशी की है, कहां चाहत हमें भी अब खुशी की है, और हमारा दर्द दिल फिर से उभर आया, हमारा दर्द दिल फिर से उभर आया, तुम्हारी आहटों ने वापसी की है, तुम्हारी आहटों ने वापसी की है, पता मेरा खुशी तो भूल जाती है, पता मेरा खुशी तो भूल जाती है, मगर गम ने हमेशा वापसी की है, मुझे जो चाहिए वो मिल नहीं पाया, मुझे जो चाहिए वो मिल नहीं पाया, यही एक रीत मेरी जिंदगी की है। और आखिरी शेर है गजल का, बड़ी शिद्दत से मैंने आशिकी की थी, बड़ी शिद्दत से उसने दुश्मनी की है। एक बहुत पुरानी, बहुत शुरुआती दौर की, बल्कि पहली बज़्म में, पहली बार कॉलेज में था दिल्ली में, और तब वो जो गजल सुनाई थी उसके तीन शेर कह के इजाजत ले रहा हूं, कि हजारों तमन्नाओं को दिल में दबा रखा है, हजारों तमन्नाओं को दिल में दबा रखा है, एक तेरी चाहत है पर तुझसे ही छिपा रखा है, तेरी चाहत है पर तुझसे ही छिपा रखा है, और लहू सारा दरियाए अश्क में बहा रखा है, लहू सारा दरियाए अश्क में बहा रखा है, बस एक कतरा तेरी मां की खातिर बचा रखा है, तेरी मां की खातिर बचा रखा है, और तेरी खुशबू से महकती है हवा तो जीते हैं, तेरी खुशबू से महकती है हवा तो जीते हैं, नहीं तो कंपक्त इन सांसों में क्या मजा रहा है। और आखिरी शेर है, याद रखिएगा, शायद याद रहे कि सच से है वाकिफ कि वो तो कभी हमारी ना होगी, सच से है वाकिफ कि तो कभी हमारी ना होगी, पर तमन्नाओं ने कब सच से वास्ता रखा है। बहुत बहुत शुक्रिया।